दोस्तों ये आदमी आता है और इन सारे बोतल में भले माँ के इसे चोरी कर लेता है। इसका दोस्त यहाँ से सारे बोतल लेके चला जाता है। तभी यहाँ ये दुकानदार आ जाता है और इस आदमी से पूछता है क्या चाहिए। तभी ये आदमी पागलों जैसा बिहेव करने लगता है। तब ये दुकानदार उसे भगा देता है। ये दोनों कहीं दूर सारे बोतल लेके जाते हैं और इसे साफ कर देते हैं। उसके बाद ये फिर से उसी दुकान पर ये सारे बोतल बेचने के लिए जाते हैं। उसके बाद ये सारे बोतल आधे दाम पे उसे बेच देता है और जब ये दुकानदार बोतल रखने जाता है तो ये फिर से चोरी करने लगता है। तभी ये दुकानदार का भाई देख लेता है और ये सारे बातें बता देता है। उसके बाद जो कुछ भी हुआ देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। उसके बाद दोस्तों ये देखो इसे किस टाइप का पनिशमेंट दिया जा रहा है।